और इसकी रिपोर्ट्स के कारण पहले भी अमेरिका और दूसरे देशों की कई कंपनियां डूब चुकी हैं अब कह, कह, कहां की और कौन सी जानकारी दे रहे हैं एक बात दूसरी बात बोफोर्स फोर्स की रिपोर्ट सबसे पहले स्वीडिश रेडियो पे आई थी मैं करेक्ट करना चाहूंगा सुधांशु जी को स्वीडिश रेडियो पर सबसे पहले वो कांट की रिपोर्ट आई थी बाद यहाँ पर हल्ला हुआ भारत सरकार की एजेंसी में थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा हूँ आप बोल रहे थे तो मैं नहीं बोला स्विडी रेडियो आप बोल रहे थे तो मैं नहीं बोला एजेंसी में फाइनेंस इतना किसी किसी मुद्दे पे कांग्रेस छोड़िए रेडियो अब अब बोलिए बोलिए आप अरे सुन, सुन तो लीजिए मगर आए थे। मैंने बोला आए। खोला भी था लेकिन इसका खुलासा सबसे पहले स्वीडिश रेडियो ने किया था इसको करेक्ट कर लीजिएगा आगे सुनिए चुनाव के ठीक पहले कितनी बड़ी साजिश कर दिया अमेरिका की एक एजेंसी ने हमारे प्रधानमंत्री के साथ बताइए सुधांशु जी उनको दुनिया का विश्व का सबसे लोकप्रिय लीडर बना दिया अमेरिका की एजेंसी ने कैसे साजिश कर रहा है अमेरिका हमारे प्रधानमंत्री के साथ यह तो नहीं होना चाहिए दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता मोदी जी कैसे हो सकते हैं अभी देखिए इसको डिनाई करेंगे हमारे सुधांशु जी हमारे मित्र ये तुरंत कहेंगे हम इस रिपोर्ट को नहीं मानते कैसे ये हमारे मोदी जी दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता कैसे हो सकते हैं हम तो नहीं मानेंगे इसको बात होती है तथ्य के ऊपर अब आता हूं तथ्य पे छह फर्जी कंपनियां मॉरिसस में बनाई गई एक पते पे कि नहीं अगर वो कंपनियां बयालीस करोड़ रुपए इंडिया में अडानी की कंपनी में लगा रही है तो वो क्राइम है कि नहीं स्टॉक एक्सचेंज पे निगरानी रखने की जिम्मेदारी सेबी की है कि नहीं और अगर एक कंपनी का शेयर ओवर वैल्यू हो रहा है अचानक हजारों करोड़ उसकी कंपनी में विदेशों से आ रहे हैं मॉरिशस जैसे छोटे से देश से तो उस पर रोक लगाना उसको चेक करना उस पर कार्रवाई करना सेबी की जिम्मेदारी है कि नहीं अब बताइए अड़तीस फर्जी कंपनियां विदेशों में मॉरिशस और करीबियाई देशों में खोलकर और लाखों करोड़ रुपए अपनी ही कंपनी में लगा के अपनी कंपनी के शेयर ओवर वैल्यू करके आप बैंकों से कर्जा लेते हैं यह फर्जीवाड़ा है कि नहीं पैंसठ हजार चार सौ करोड़ रुपए अडानी अदा, के इस घोटाले के कारण एल आई सी का आठ दिनों में डूब गया जो उनके शेयर की वैल्यू थी इस देश के करोड़ों लोगों का पैसा डूब रहा है कि नहीं डूब रहा है आपने एक ही व्यक्ति को कोयला दे दिया गैस दे दिया बिजली दे दिया पानी दे दिया सड़क दे दिया स्टील दे दिया सीमेंट दे दिया सीपोर्ट दे दिया एयरपोर्ट दे दिया ढाई लाख करोड़ का कर्जा दे दिया चौरासी हजार करोड़ का कर्जा माफ कर दिया बीस हजार करोड़ की ड्रग्स उसके सीपोर्ट पर पकड़ी जाती है कोई कार्रवाई नहीं करते आप और आप उसको आपकी आपकी चाल चरित्र चेहरा वाली पूरी पार्टी उसको बचाने के लिए खड़ी हो गई आप कह रहे भारत पे हमला हो गया अरे भाई योगी आदित्यनाथ ने पांच करोड़ रुपए का यूपी में टेंडर कैंसिल कर दिया छह हजार का बिजली का मीटर दस हजार रुपए में बेच रहा था तो योगी आदित्यनाथ ने भारत पे हमला कर दिया योगी आदित्यनाथ विदेशी हैं अमेरिका के रहने वाले हैं वो भारत के खिलाफ साजिश कर रहे हैं योगी आदित्यनाथ आप लोग घोटालों को बचाने के लिए क्या क्या तर्क देते हैं जवाब ले अरे इंडिया में अगर बाहर से कोई आतंकवादी पैसा लगाएगा किसी की कंपनी में तो उसको जांच करने का उसको बुलाने का उसको देखने का सारा का सारा अधिकार भारतीय जांच एजेंसियों और जेपीसी को है गुमराह मत कीजिए देश को पात्रा निर्भीड सत्य अर्थात सर्वसामान्यांचे व्यासपीठ आपल्या सर्वांच्या हक्काचे चॅनल कटुसत्य लाईव्ह न्यूज धन्यवाद